हेलो फ्रेंड्स, सन्नी मसाला किचन में आपका स्वागत है। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए देसी आयुर्वेदिक नुस्खा जो खांसी जुकाम को करेगा बाय बाय छू मंतर। तो यहाँ पे हमने 1 से 1.5 गिलास पानी लिया था, उसमें थोड़ी चाय की पत्ती, अदरक किसा हुआ, दालचीनी के टुकड़े और चाय की पत्तियाँ डाली हैं और 2 लौंग और ये काली मिर्ची डाली हैं 3-4। लौंग थोड़ी ज़्यादा गर्म होती है तो हमने 2 ही डाली हैं और 1 चम्मच शहद डाला है। अब इसको 5 से 10 मिनट उबाल आने के बाद हम इसे थोड़ा ठंडा करके हल्का गुनगुना पिएंगे और ये बहुत ही असरदार है, लाभदायक है। आप एक बार पी के देखेंगे तो आपको इसका रिजल्ट खुद देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने खुद अपने ऊपर अप्लाई किया है मेरे को खांसी जुकाम होने पर। तो मुझे इसका रिज़ल्ट मतलब बहुत ही अच्छा पीने पर लगा, बहुत जल्दी ठीक हो गया। तो आपको ये मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो, मेरे चैनल को